शाम के बज रहे हैं 5 और एक बार देखिए हमारे पहाड़ों में रिमझिम से बारिश स्टार्ट हो चुकी है और साथ में देखिए बहुत तेज़ अभी थोड़ी देर पहले हवाएं चल रही थी। तो ये मौसम काफ़ी ठंडा हो चुका है। ठीक सामने जहाँ पर ये भुवना देवी का मंदिर है उधर साइड को देखिए काफ़ी खतरनाक वाली बारिश हो रही है और मौसम को भी देखिए बिल्कुल पूरा आसमान बिल्कुल काला हो रखा है। लग रहा है कि खतरनाक वाली बारिश होने वाली है आज, क्योंकि ना 5 बजे अभी देखिए पूरा मौसम देखिए कैसा हो चुका है। तो देखते हैं तो अगर बारिश पड़ती है तो थोड़ी बहुत देखिए जो गर्मी से हम लोगों को राहत मिल जाएगी। तो देखते हैं खैर कैसा रहता है मौसम। फिलहाल तो हल्की हल्की बूंदाबांदी शुरू हो चुकी है।